आपतुद्धारक श्री बटुक भैरव स्तोत्रम। यह स्तोत्र प्राचीन तंत्र परंपरा में ऋषियों द्वारा रचित और भगवान भैरव की स्तुति में प्रचलित है। इसका उल्लेख विभिन्न तांत्रिक ग्रंथों में मिलता है। भैरव भगवान शिव का उग्र और दिव्य स्वरूप है, जो काल और भय के स्वामी माने जाते हैं। बटुक भैरव उनके एक सरल, सुलभ और भक्तवत्सल स्वरूप है। यह स्तोत्र और ध्यान भगवान बटुक भैरव की कृपा प्राप्त करने, संकटों का निवारण करने और शत्रुओं पर विजय प्राप्त करने के लिए अत्यंत प्रभावी है। इस स्तोत्र का पाठ करने से जीवन के सभी संकट और भय दूर हो जाते हैं। यह शत्रु बाधा, भूत प्रेत, अज्ञात भय और अनिष्ट शक्तियों से रक्षा करता है। बटुक भैरव की कृपा से घर में धन, समृद्धि और खुशहाली आती है। रोग, दुर्भाग्य और अनहोनी घटनाओं का नाश होता है। यह स्तोत्र मानसिक शांति और सकारात्मक ऊर्जा का संचार करता है। साधक को आत्मबल, ज्ञान और आध्यात्मिक उन्नति प्राप्त होती है। यह स्तोत्र भगवान भैरव की कृपा से हर प्रकार के भय, बंधन और पापों का नाश करता है। इसे भैरव भगवान के विभिन्न स्वरूपों और उनके कार्यों का उल्लेख किया गया है। यह साधक को भक्ति, ध्यान और साधना में सिद्धि प्रदान करता है। भैरव ध्यान और बटुक भैरव स्तोत्र का पाठ श्रद्धा और विश्वास से करने पर साधक को भगवान भैरव की कृपा से संकटों का नाश, भय से मुक्ति और जीवन में हर प्रकार की समृद्धि प्राप्त होती है। यह स्तोत्र भक्तों को आत्मिक शांति और मोक्ष के मार्ग पर प्रेरित करता है। वंदे बालं स्फटिक सदृशं कुन्तलोलासिवक्त्रं दिव्याकल्पैर्णवमणिमये किङ्किणेन पुराढ्ये दीप्ताकारं विशदवदनं सुप्रसन्नं त्रिनेत्रं हस्ताब्जाभ्यां बटुकमनिशं शूलदण्डदधानम्। ॐ लं पृथ्वीतत्त्वात्मकं गन्धं श्रीमदापदुद्धारणपटुकभैरवप्रीतये समर्पयामि नमः। ॐ हं आकाशतत्त्वात्मकं पुष्पं श्रीमदापदुद्धारणपटुकभैरवप्रीतये समर्पयामि नमः। ॐ यं वायुतत्त्वात्मकं धूपं श्रीमदापदुद्धारणपटुकभैरवप्रीतये घ्रापयामि नमः। ॐ रं अग्नितत्त्वात्मकं दीपं श्रीमदापदुद्धारणपटुकभैरवप्रीतये निवेदयामि नमः। ॐ सं सर्वतत्त्वात्मकं ताम्बूलं श्रीमदापदुद्धारणपटुकभैरवप्रीतये समर्पयामि नमः। ॐ भैरवो भूतनाथश्च भूतात्मा भूतभावना क्षेत्रज्ञ क्षेत्रपालश्च क्षेत्रदा क्षत्रियो विराट् श्मशानवासी मांसाशे कर्पराशे स्मरान्तकृत् रक्तपः पानपः सिद्ध सिद्धिदा सिद्धिसेविता कंकालकालशमन कलाकाष्ठातनुकविः त्रिनेत्रो बहुनेत्रश्च तथा पिङ्गललोचना शूलपाणे कडक्पाणे कंकाले धूम्रलोचना अभिरुर्भैरवीनाथो भूतपो योगिनीपतिः धनदो धनहारी च धनवान् प्रतिभागवान् नागहारो नागकेशो व्योमकेश कपालभृत् कालकपालमाली च कमलनिया कलानिधिः त्रिनेत्रो ज्वलन्नेत्रस्ति शिखी च त्रिलोकभृत् त्रिवृत्तनयनोडिम्ब शान्तशान्त जनप्रिय बटुको बटुवेशश्च कट्वाङ्गवरधारका भूताध्यक्ष पशुपतेर्भिक्षुकपरिचारका दुर्तो दिगम्बरा शौरिर् हरिणा पाण्डुलोचना प्रशान्तशान्तिदः शुद्ध शङ्कर प्रियबान्धवा अष्टमूर्तिर्निधीशश्च ज्ञानचक्षुस्तपोमयः अष्टाधार षडाधार सर्पयुक्तशिकेशकः भूधरो भूधराधीशो भूपतिर्भूधरात्मजः
कपालधारे मुण्डे च नागयज्ञोपवेतवान् जृम्भनो मोहनस्तम्भे मारणक्षोभनस्तथा शुद्धनीलाञ्जनप्रख्य देहमुण्डविभूषणः बले भुग्बले भुङ्नाथो बालो बालपराक्रमः सर्वापततारणो दुर्गो दुष्टभूतनिषेवितः कामिकलानिधिकान्त कामिने वशकृद्वशे जगद्रक्षाकरोऽनन्तो मायामन्त्रौषधीमया सर्वसिद्धिप्रदो वैद्य प्रभविष्णुरिति वहे अष्टोत्तरशतं नाम्ना भैरवस्य महात्मनः मया ते कथितं देवी रहस्य सर्वकामदं यम् इदं पठते स्तोत्रं नामाष्टशतमुत्तमं न तस्य दुरितं किञ्चिन्न न भूतभयं तथा न शत्रुभ्यो भयं किञ्चित् प्राप्नुयान्मानवः क्वचित् पातकेभ्यो भयं नैव पठे स्तोत्रमतः सुधे मारिभये राजभये तथा चौराग्निजभये औतपातिके भये चैव तथा दुःस्वप्नजे भये बन्धने च महाघोरे पठे स्तोत्रमनन्यधे सर्वं प्रशममायाति भयं भैरवकीर्तनात् आवाहनं गजानामि न जानामि विसर्जनं पूजाकर्म न जानामि क्षमस्व परमेश्वर मन्त्रहीनं क्रियाहीनं भक्तिहीनं सुरेश्वर मया यत् पूजितं देव परिपूर्णं तदस्तु मे इति बटुकभैरवस्तोत्रं सम्पूर्णम्।